ये दोस्तों 4000 स्क्वायर फीट फार्म हाउस का काम चल रहा है और अभी इसमें प्लिंथ बीम डीपीसी जिसको बोलते हैं वो डल रही है। और इसमें जो दो दिक्कतें हुई हैं वो दिखाता हूँ मैं आपको। पहली तो ये है, देखो ये इसमें कम से भी कम 3 इंच का गैप आ गया है, ये एक गलती है यहाँ पे। दूसरा जो है वो यहाँ पे है, देखो नीचे से यहाँ से इसका साइज, ये थिकनेस पूरी है और इससे आगे यहाँ पे देखो ये थिकनेस ही कम हो गई है। तो ये छोटी छोटी दिक्कतें हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है।